आप सब्सक्राइब कर दो अब आपके भी आपके बाजू पर काफी स्टेश मार्क्स हो जाते हैं या फिर अगर आप बहुत सादा मोटे हैं काफी हैं आपने वेट अपना कम किया है तो भी आपके बाजू पर, आपके थाइस, पर, पेख फर काफी स्टेश मार्क्स दिखने को मिलते हैं तो दोस्तों ये आपके सिकन को और आपकी परसेनलिटी पर बहुत ही ज़़ा फेक्ट डालते हैं तो अगर आप बहुत जग इन स्टेश मार्क्स को कम करना जाते है ताकि आपकी सिकल नौर्मल हो जाए पहले कितिरा हो जाए और आपकी सिकल पर जो स्टेश मार्क्स दिख रहे हैं वो निशान बिल्कुल खतम हो जाएं आपकी सिकल्ग आपकी इस वीडियो को पूरा वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो के नीचे जो रेड गलर का सब्सक्राइब का बटन है और जो बैल आइकन है उस पे क्लिक शुरू कीज़ेगा ताके मेरा आने वाला वीडियो उसकी नोटिफिकेशन आपसे स्किपना हो पाए तो फ्रेंड्स जो सबसे पहला उपाय है उसके लिए आपको चाहिए एक चमच बदाम का तेर और एक चमच अलोविरा जेल दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और आपको सोने से पहले एफेक्टिव एरिया पे लगाए ऐसा एक हफ़ती तक कंजिन्यू करने से आप आपके जो स्टेच मार्क्स हैं वो बिल्कुल रिमूफ हो जाएंगे आपको काफी रहत मिलेगी जो नेक्स्ट उपाय है दोस्तों उसके लिए आपको एक चमच अलोविरा जेल मिक्स कर लीजिए दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद एफेक्टिव एरिया पे बैसे रूफ हो जाएंगे जो थरड उपाय है दोस्तों वह एक चमच शुगर ली और एक चमच आप हनी मिक्स करें और इसके अंदर आपने लेना है वाई टेंग जी दोस्तों अंडे का सफेद भाग आपने इसके अंदर मिक्स करना है और आपने जहां पे स्ट्रेच मार्क से वहां पेसे अप्लाई कर लेना है और ड्राय होने के लिए छोड़ दीजिए फिर आपने इसे थंडे पानी से वाश कर ले रहा है दोस्तों आप देखेंगे कि आपके स्टेच मार्क्स काफी जाला तो दोस्तों ये थे तीन ऐसे उपाए जिसकी मदद से आप अपने कम समय लेते हैं दोस्तों इन उपाए में से आप कोई भी उपाए यूज़ कर सकते हैं इसके अगर कोई भी इंफर्मेशन मुझे चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे लिख सकते हैं सु काई अम शूर आपको मेरा वीडियो जुरूर पसंद आएगा तो मेरे वीडियो को लाइक करना बैल कलवात भूलेगा इस वीडियो को पने दोस्तों शेयर भी करें ताकि उनका भी प्लभ्लम सौल हो सके और दोस्तों गर पहली बार आप मेरा वीडियो देख रहे हैं त सब्सक्राइब का और जो बेल आइकनल पे क्लिक जरूर कर दीजेगा ताकि मेरा आने वाला वीडियो आपसे स्किप ना हो पाए तो गाइस मिलते हैं अच्छी सी इंपरमेशन के साथ तब तक लिए बाब बाई